अमेरिका में हर आधिकारिक दस्तावेज पर आपने एक बर्ड का राष्ट्रीय प्रतीक देखा होगा। इस बर्ड का नाम बाल्ड ईगल होता है। जहां अमेरिका में इस बर्ड को राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में इस्तेमाल किया गया है, वहीं एक लंबे अरसे के बाद इस शब्द को राष्ट्रीय पक्षी का दर्जा दिया गया है। पिछले 240 से अधिक सालों से अमेरिका में बाल्ड ईगल को ताकत का प्रतीक माना जाता था और सील के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। हालांकि अब बाल्ड ईगल को मंगलवार को आधिकारिक तौर पर देश का राष्ट्रीय पक्षी माना गया है। कांग्रेस ने बाल्ड ईगल को राष्ट्रीय बर्ड मानने के लिए राष्ट्रपति जो बाइडेन को पत्र भेजा था। राष्ट्रपति ने कांग्रेस के भेजे गए कानून पर हस्ताक्षर कर दिए। इस खबर के आने के बाद से अपने सफेद सर, पीली चोंच और भूरे शरीर वाली बाल्ड ईगल के समुदाय में खुशी की लहर है और वो जोर शोर से जश्न मना रहे हैं।